أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. سورة الجمعة کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سب چیزیں جو کچھ آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں جو کہ عیبوں سے پاک ہے اور تمام دنیا کا مالک ہے, زبردست حکمت والا ہے. وہی ہے جس نے عرب کے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک پیغمبر بھیجا جو ان کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں اور ان کو پاکیزگی سکھاتے ہیں, تزکیہ نفس کرتے ہیں اور ان کو کتاب اللہ کی تعلیم دیتے ہیں اور دانش مندی کی باتیں سکھاتے ہیں. اور یہ لوگ پہلے گمراہی میں تھے, ایسی گمراہی جو بہت واضح تھی. سورۃ الجمعہ کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات لوگوں کے سامنے تلاوت کریں, ان کے نفوس کو پاکیزہ بنائیں, ان کو کتاب اللہ سکھائیں اور ان کو دانائی کی باتیں سکھائیں. یہ وہ دین ہے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بن کر تشریف لائے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو آخری نبی بنایا. یہ دین اسلام آج ہر ایک کو سیکھنے کی ضرورت ہے اور اس دین کے کل پانچ شعبے ہیں. ایک شعبہ ایمانیات کا ہے, دوسرا عبادات کا, تیسرا معاملات کا, چوتھا معاشرت اور پانچواں اخلاقیات. انشاءاللہ العزیز ہم اس تعلیم الدین کورس میں ہر روز ان پانچوں شعبوں کے بارے میں تقریباً پانچ پانچ منٹ بات کیا کریں گے تاکہ ہر روز ان پانچوں شعبوں سے واقفیت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے. پہلا شعبہ ایمانیات کا ہے. ایمان یہ گرائمر کے اعتبار سے باب افعال کا مصدر کہلاتا ہے. ایمان کا مطلب ہوتا ہے آمن یومن ایمانن, بات کو ماننا اور اعتماد کرنا, یقین کرنا, یہ سب ایمان کے معنی ہیں, لفظی معنی. ایمان کی تعریف کہ ایمان کسے کہتے ہیں, اس بات کا مطالعہ کرنے کے لیے ہمیں بہترین جگہ وہ حدیث ہے کہ جو بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں میں موجود ہے اور اسے ایسی حدیث جو کہ بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں میں موجود ہو اسے متفق علیہ حدیث کہتے ہیں, جو محدثین کے ہاں بڑی اہمیت رکھتی ہے. یہ حدیث حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ ہم ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے. اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اچانک ایک شخص سامنے نمودار ہوا جس کے کپڑے نہایت سفید اور بال بہت زیادہ سیاہ تھے, اور اس شخص پر
सफर का कोई असर भी मालूम ना होता था। और उसके साथ साथ ये बात भी थी कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम में से कोई शख्स इस नौवारिद को पहचानता नहीं था, जिसे ख्याल होता कि कोई बाहर का आदमी है। तो ये शख्स हाजरीन के हलके में से होता हुआ आया यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दोजानों होकर बैठ गया, इस तरह के अदब के साथ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ अपने घुटने मिला लिए और अपने हाथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानों पर रख दिए और यूं कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताइए कि इस्लाम क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है, यानी उसके अरकान ये हैं कि दिल और जुबान से तुम ये गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है, कोई माबूद नहीं है, कोई इबादत और बंदगी के लायक नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नंबर दो, नमाज कायम करो। नंबर तीन, जकात अदा करो। नंबर चार, रमजान के महीने के रोजे रखो। और नंबर पांच, हज बैतुल्लाह की अगर तुम इस्तेआत रखते हो तो हज करो। ये जो साहब तशरीफ लाए थे, इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जवाब सुनकर ये कहा कि आपने सच कहा। तो इस हदीस के रावी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हमें बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये शख्स पूछता भी है और फिर खुद ही तस्दीक भी कर रहा है। उसके बाद उस शख्स ने कहा, अब आप तवज्जो दीजिएगा क्योंकि अब वो हमारे आज के मौजू से मुतालिक वो हदीस का हिस्सा आ रहा है। अब उसके बाद उस शख्स ने अर्ज किया कि मुझे बताइए कि ईमान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह ताला को और उसके फरिश्तों को और उसके रसूलों को और उसकी किताबों को और आखिरत के दिन को यकीन जानो और हर खैर और शर की तकदीर को भी हक जानो। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया ईमान की हकीकत के बारे में। फिर उन साहब ने सवाल किया अगला कि एहसान क्या है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया कि तुम उसे देख रहे हो, अगर तुम उसे नहीं देखते लेकिन वो तो तुम्हें देखता है। फिर उस शख्स ने कयामत के बारे में सवाल किया, लेकिन हमारी तवज्जो उस जुमले की तरफ हो कि जो ईमानियात के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत फरमाई कि ईमान किसको कहते हैं। फरमाया कि पांच बातों पर यकीन रखने को ईमान कहते हैं। आपने शुरू में इस बात को समझा कि ईमान का लफ्जी मतलब होता है यकीन करना, मानना। चुनांचे ईमान जो है वो सिर्फ जानने का नाम नहीं है, मानने का नाम है। कोई बंदा कहे कि मैं अल्लाह को एक जानता हूं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी जानता हूं, तो जानना काफी नहीं है, मानना जरूरी है, यकीन रखना जरूरी है। जुबान से इसका इकरार करे और दिल में इस पर यकीन रखे तो इस पूरे अमल को ईमान कहते हैं। आपने फिर गौर से बात को सुनना है कि इन पांच बातों पर वो शख्स जुबान से इकरार करता है और दिल में ईमान रखता है तो ये ईमान मुकम्मल हुआ। अब इसमें पांच चीजें आईं। नंबर एक, अल्लाह पर ईमान। नंबर दो, फरिश्तों पर ईमान। नंबर तीन, अल्लाह के रसूलों पर ईमान। नंबर चार, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान। नंबर चार, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान। और नंबर पांच, आखिरत पर ईमान। तो ये कुल पांच चीजें हुई। यही वो चीज है कि जिसे हम ईमान मुफस्सल में पढ़ते हैं, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। ये जो हम ईमान मुफस्सल में ये जुमला कहते हैं ना, ये पांचों चीजें कुरान मजीद में इसी तरतीब से सूरह निसा की आयत 136 में मौजूद है, पांचवां पारा
सूरह निसा, उसके अंदर ये आयत मौजूद जिसमें आप ये मालूम कर सकेंगे कि ये पांचों बातें इसी तरतीब के साथ, जैसे कि ईमान मुफस्सल में हम कहते हैं, ये मौजूद है। अल्लाह ताला ने वहां इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु आमिनु बिल्लाही व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल। आगे गौर से सुनिएगा, वमन यकफुर बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। यहां ये पांचों चीजें इसी तरतीब से मौजूद हैं। चुनाचे हम ईमान लाते हुए यूं कहते हैं, आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिर, कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर और मैं ईमान लाया फरिश्तों पर, मैं ईमान लाया अल्लाह की किताबों पर, और मैं ईमान लाया अल्लाह के रसूलों पर, और मैं ईमान लाया आखिरत के दिन पर। तो आपने देखा कि इन पांचों चीजों का जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद और इस हदीस में भी मौजूद। तो आज जो आपने हदीस सुनी, इसे हदीस जिब्रील भी कहते हैं, क्योंकि आखिर में ये बात इस हदीस में मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, ये जो अनजाने फर्द आए थे ये जिब्रील अलैहिस्सलाम थे और तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए आए थे। लिहाजा आज की नशिस्त में ईमानियात के शोबे से हमने ये बात समझी कि ईमान किसे कहते हैं और ईमान लाना किसे कहते हैं, ईमान की तारीफ क्या है, किन बातों पर पुख्ता यकीन रखना चाहिए। तो मालूम हुआ पांच बातों पर पुख्ता यकीन रखने का नाम ईमान है। आमंतु बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर। आइंदा दर्स में इंशाल्लाह ईमानियात के बारे में इससे अगली बात का तज़किरा होगा। अब हम बात शुरू कर रहे हैं इबादात के बारे में। इबादात के बारे में बुनियादी बात ध्यान में रखनी चाहिए कि इबादत किसे कहते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद में बार बार इस बात का हुक्म दिया, या अय्युहन नासु उबुदू रब्बकुम, ए लोगों तुम अपने रब की इबादत करो। तो ये इबादत क्या होती है? इबादत का लफ्जी मतलब होता है, फारसी जुबान में हम इसे एक लफ्ज है जिसे हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, बंदगी। बंदगी इबादत का माना बंदगी। बंदगी का माना अगर हिंदी जुबान ली जाए तो वहां हम इसका माना करते हैं पूजना, परस्तिश करना। चुनाचे इबादत का जो मफहूम हमें कुरान और सुन्नत से मालूम होता है वो ये कि अल्लाह ताला की बातों को मानकर चलना, इसे इबादत कहते हैं। और अब इसमें कुछ बातें ऐसी हैं जो कि फर्ज हैं, बहुत जरूरी हैं, कुछ बातें ऐसी हैं जो वाजिब हैं, कुछ सुन्नत हैं, कुछ सुन्नत मुअक्कदा हैं, कुछ सुन्नत गैर मुअक्कदा हैं, जो आगे तफसील इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आएगी। अब इबादात में से जो फर्ज इबादतें हैं उसे हम जब कुरान और सुन्नत में मालूम करते हैं तो हमें मालूम होता है कि इन इबादात में जो फर्ज इबादात हैं, जो कि कहलाती हैं दीन का रुकन, अरकान इस्लाम। अभी आपने जब हदीस जिब्रील सुनी आज के दर्स में, तो उसमें इस्लाम के बारे में जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पूछा था तो आपको मालूम हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अंतशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो अब एक चीज तो हुई कलिमा तय्यबा का इकरार, कलिमा तय्यबा का जुबान से इकरार, ये फर्ज है इंसान के जिम्मे। नंबर दो नमाज अदा करना, नंबर तीन जकात अदा करना, नंबर चार रमजान के रोजे रखना, नंबर पांच हज अदा करना। ये पांच इबादात फर्ज हैं। अब इनमें से
कलिमा तैयबा का इकरार, ये तो हम जिंदगी में जब एक बार कलिमा तैयबा पढ़ लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गए और एक फर्ज अल्लाह ने पूरा करवा दिया। फिर उसके बाद इबादात के अंदर जो अहम तरीन चीज है वो है नमाज, और जब हम देखते हैं तमाम इबादात को तो हमें मालूम होता है कि कलिमा तैयबा का इकरार, अब ये पांचों इबादतों को जरा देखिएगा, अरकान खमसा जो पांचों दीन के अरकान हैं, इनमें एक छोटी सी बात को आप तवज्जो दीजिएगा, बहुत बड़ी बात है, इससे आपको सहूलत मालूम होगी इबादात के बारे में। कि देखिए अरकान खमसा यानी पांच अरकान, इनमें से कलिमा तैयबा का इकरार वो तो आपने सारी जिंदगी में एक बार कलिमा पढ़ा तो बस आप मुसलमान हो गए। अब दूसरी चीज है नमाज, ये रोजाना अदा करनी है, पांच वक्त ये फर्ज है। नंबर तीन जकात, ये वो शख्स जो कि साहिब निसाब हो और उसके माल पर साल गुजरे तो तब वो भी साल में एक मर्तबा जकात अदा करनी है बस, वो भी हर शख्स पर नहीं, साहिब निसाब पर, जिस पर आगे चलकर बात होगी इंशाल्लाह। और तीसरी इबादत जो फर्ज है इंसान के जिम्मे वो रोजा, रमजान का एक महीना और उस एक महीने में रोजे रखना, ये साल भर में एक महीना बस। और पांचवी इबादत जो फर्ज है वो है हज। अब हज जो है वो सारी जिंदगी में एक बार फर्ज होता है, वो भी जब वहां जाने की इस्तेआत हो, और जब एक दफा अदा कर लेंगे फर्ज हज तो फिर जिंदगी में कभी दोबारा फर्ज नहीं होगा, चाहे जितना मर्जी पैसा आ जाए। अब जब आपने इन पांचों इबादतों को देखा तो मालूम हुआ कि कलिमा तैयबा एक मर्तबा पढ़ लिया फर्ज, बाकी जिंदगी में पढ़ना सुन्नत। और जब आपने नमाज को देखा तो वो दिन में पांच मर्तबा रोजाना, फिर नंबर तीन पे आपने जकात को देखा तो वो साल भर में एक मर्तबा, वो भी साहिब निसाब पर, फिर आपने रोजे को देखा कि वो सिर्फ रमजान में, वो भी साल में एक महीना, और हज पूरी जिंदगी में एक मर्तबा। तो इन पांचों इबादतों में से जो रोजाना जो काम करने का है वो नमाज है, और कयामत में भी सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया कि कयामत में सबसे पहले जिस चीज के बारे में सवाल होगा वो नमाज है। इसलिए नमाज को सबसे पहले इबादात में जिक्र किया जाता है। हम इंशाअल्लाहुल अजीज आइंदा इबादात में नमाज से मुताल्लिक बातों को हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। ये आज का दर्स इबादात से मुताल्लिक था, और अब हम शुरू करेंगे मुआमलात के शोबे को। मुआमलात, लेन देन, हुकूक व फराइज, ये सब मुआमलात में बयान किए जाते हैं। मुआमलात ये एक ऐसा शोबा है जिसमें आज तवज्जो की बहुत ज्यादा जरूरत है, इसलिए कि ईमानियात के शोबे में भी माशाल्लाह लोग बहुत तवज्जो दे लेते हैं, इबादात के शोबे में भी बहुत तवज्जो दे लेते हैं, लेकिन एक बंदा बसा औकात पांच वक्त का नमाजी, खातून है वो पांच वक्त की नमाजी, लेकिन जब मामलात की बात आती है, हुकूक और फराइज की बात आती है, लेन देन की बात आती है, तो वहां मुआशरे में बहुत कमजोरियां नजर आती हैं, इसलिए ये वाला शोबा बहुत अहम है। मामलात में दूसरे के हक अपने हुकूक, दूसरे के फराइज अपने फराइज को समझना ये बहुत जरूरी है। मामलात को समझने के लिए सबसे पहले इंसान को अपने नफ्स के साथ, अपने आप के साथ जो मामलात करने हैं उसको जरूर समझना है। इंसान अपनी जात से सबसे पहले मामलात के शोबे में अपनी जात के साथ मामला दुरुस्त करे।
چنانچہ بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں میں حدیث موجود، متفق علیہ حدیث، بہت اہم. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ تمہارے بدن کا بھی تم پر حق ہے اور تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھایا کہ انسان کو خود اللہ تعالی نے جو چیزیں عطا فرمائی ہیں، جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، انسان اس کی قدر کرے اپنی ذات کے بارے میں. چنانچہ حضرت عمر ابن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے جو ترمذی میں موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص کو نصیحت کرتے ہوئے کہ پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت سمجھو. نمبر ایک، شبابک قبل حرمک، اپنی جوانی کو بڑھاپا آنے سے پہلے غنیمت سمجھو. یہ غنیمت سمجھنے کا کیا مطلب؟ کہ جب جوانی اللہ نے دی ہے تو اس کو غنیمت سمجھو بڑھاپا آنے سے پہلے پہلے، کہ اس جوانی میں اللہ کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارو اور گناہوں سے بچو، بس اللہ کی نافرمانی سے بچو اور اللہ کے حکم پر عمل کرو، بس. اور نمبر دو، وصحتک قبل سقمک، اپنی تندرستی کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو. اللہ نے تندرستی کی نعمت دی ہے، اسے انسان غنیمت سمجھے، یعنی اس تندرستی کو اللہ کے کاموں میں لگائے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے اس میں اپنی صحت کو نہ لگائے. نمبر تین، وغنا کا قبل فقرک، اپنی مالداری کو افلاس اور غربت اور فقر محتاجی سے پہلے غنیمت سمجھے جو اللہ نے مالداری انسان کو دی ہے. نمبر چار، وفراغ کا قبل شغلک، اور اپنے فارغ وقت کو اپنے مصروف ہونے سے پہلے اسے غنیمت سمجھو. اللہ نے فارغ وقت دیا ہے، فراغت ہے، تو اسی صورت میں اس فارغ وقت کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کیجیے. نمبر پانچ، وحیاتک قبل موتک، اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے غنیمت سمجھے، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، نمبر دو تندرستی کو بیماری سے پہلے، نمبر تین مالداری کو غربت سے پہلے، نمبر چار اپنے فارغ وقت کو مصروفیت سے پہلے، نمبر پانچ اپنی زندگی کو موت سے پہلے انسان غنیمت سمجھے. معاملات کے اندر سب سے پہلے انسان اپنے نفس کو سمجھے کہ اپنے نفس کے ساتھ یہ معاملہ درست کرے. جب انسان اپنے نفس کے ساتھ اپنے معاملات درست کرے گا تو اگلا لمحہ یعنی دوسرے انسانوں کے ساتھ معاملات اس کے انشاءاللہ العزیز وہ بھی درست ہو جائیں گے، جس پر آئندہ چل کر انشاءاللہ بات ہوگی. دین کا چوتھا شعبہ معاشرت. معاشرت کا لفظی مطلب ہوتا ہے رہنا سہنا، مل جل کر زندگی گزارنا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک معاشرتی انسان بنایا ہے، یہ انسان مل جل کر زندگی گزارتا ہے، اور اس مل جل کر زندگی گزارنے میں انسان اگر اس رہنے سہنے کو اللہ کے حکم کے مطابق رکھے، یہ بھی عبادت ہے، اور اگر انسان اس زندگی گزارنے کے طریقوں کو، رہنے سہنے کے طریقوں کو انسان اللہ کے حکم کے خلاف اس رکھے تو اسی صورت میں وہی گناہ بن جاتا ہے. اس لیے ہم اپنے معاشرت کو، رہنے سہنے کو بھی اللہ کے حکم کے مطابق بنانے کی کوشش کریں. اس میں معاشرت میں آج سب سے پہلا جو سبق ہے کہ انسان رہتا سہتا ہے گھر کے اندر، تو گھر میں داخل ہونے کے آداب. اب گھر میں داخل ہوگا، معاشرت شروع ہوگی. اس میں پہلا ادب یہ ہے کہ گھر میں داخل ہونے سے پہلے اجازت لینا. یہ آج یہ باتیں بچوں کو سکھانے کی بھی بہت ضرورت ہے.
मिश्कात शरीफ में रिवायत है, हजरत आता इब्न यसार रजी अल्लाह तआला से मरवी है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो सवाल किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं अपने घर में दाखिल होते वक्त जब मेरी माँ वहां हो तब भी इजाजत तलब करूं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। तो उस शख्स ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो अपनी माँ के साथ एक ही घर में रहता हूँ, ऐसा नहीं है कि वो अलहदा घर में रहती हूँ, मैं अलहदा रहता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर भी तुम इजाजत मांगो। फिर उस शख्स ने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिदमत के लिए मेरा बार बार घर में आना जाना रहता है, तो क्या फिर भी मैं इजाजत मांगू घर में दाखिल होने के लिए? इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, तुम इजाजत लेकर घर में दाखिल हुआ करो। क्या तुमको ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिएगा किस तरह नफसियाती तरीके से समझाया, उनको एकदम जगाया, फरमाया क्या तुम्हें यह पसंद है कि तुम किसी मौके पर अपनी वालिदा को खुली हालत में देखो? साहिल ने अर्ज किया नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर इजाजत लेकर दाखिल हुआ करो। तो आज हमें मुआशरत के अंदर पहला अदब यह मालूम हुआ कि हमें जब भी घर में दाखिल हों तो हम इजाजत लेकर घर में दाखिल हों, हमारा ही घर है, हमारे ही बीवी बच्चे उसमें रहते हैं, हमारे भाई बहन उसमें रहते हैं, फिर भी इंसान को इजाजत लेकर घर में दाखिल होना चाहिए। ये मुआशरत से मुतालिक बातें थी। और पांचवा शोबा आखिर में जिस पर बात हो रही है वो है अखलाकियात। अखलाक ये लफ्ज बना है खुल्क से, खुल्क का माना होता है आदत, पुख्ता आदत। खुल्क कहते हैं पुख्ता आदत। आदत किसको कहते हैं? इंसान कोई काम बार बार करे यहां तक कि उसके लिए वो काम आसान हो जाए तो इसे आदत कहते हैं। कोई काम हम बार बार करें यहां तक कि वो हमारे लिए करना आसान हो जाए तो इसे आदत कहते हैं। यही आदत जब पुख्ता हो जाती है तो इसे खुल्क कहते हैं। यही आदतें जब कई एक आदतें इंसान को पड़ जाती हैं तो उसे अखलाक कहते हैं। अब ज़हन में रखने की बात यह है कि अगर वो आदतें अच्छी हैं तो ऐसी सूरत में उनको कहते हैं अखलाक हमीदा, अखलाक हसना, अच्छे अखलाक। और अगर वही आदतें बुरी हों तो ऐसी सूरत में वो कहलाती हैं अखलाक रजीला, अखलाक रजीला, बुरे अखलाक, बुरी आदतें। ये हम कैसे मालूम करें कि ये आदत बुरी है या आदत अच्छी है? आदत की तारीफ आपने ध्यान में रखनी है। आदत कहते हैं कोई काम बार बार करें यहां तक कि वो काम आसान हो जाए। वो काम जिसकी हमें आदत पड़ी है वो काम अगर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक है तो वो काम अच्छा है, उसकी आदत अच्छी है, वो खुल्क अच्छा है, वो अखलाक अच्छे हैं। और अगर हमें जिस काम की आदत पड़ी है वो काम बुरा है, बुरा क्या काम होता है? जो काम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ हो वो बुरा काम होता है। लिहाजा हमें एक बात अब तय कर लेनी चाहिए शुरू ही में कि अखलाक क्या होते हैं, जी पुख्ता आदतें, और अच्छे अखलाक क्या होते हैं, वो आदतें, वो काम जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हों। और बुरी आदतें, बुरे अखलाक क्या होते हैं, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ हों। चुनांचे अब हम इसी पर आगे बात करेंगे कि अच्छे अखलाक इंसान के हों तो वो किस कदर अहमियत रखते हैं। सुनन अबी दाऊद की एक रिवायत है हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा ईमान वाला हो और अपने अच्छे अखलाक से उन लोगों का दर्जा इख्तियार कर लेता है जो रात भर नफल नमाज पढ़ते हो, दिन को हमेशा रोजा रखते हो। एक बंदा है रोजाना रात को नफल पढ़ता है, हमेशा रोजा रखता है। दूसरा बंदा ईमान वाला है और उसके अखलाक अच्छे हैं, तो ये भी बसा औकात नफल पढ़ने वाले और रोजा रखने वालों, हमेशा रोजा रखने वालों के बराबर उसका दर्जा हो जाता है। इसका यह मतलब नहीं लेना चाहिए कि फिर नफल नमाजें ना पढ़े,
फिर रोजे ना रखें। नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाब बताया है, जो आप फर्ज नमाजें वो जरूर पढ़िए, जो फर्ज रोजे वो जरूर रखें। ये नफल की बात की है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नफल नमाज रात भर पढ़ रहा है, आप नहीं पढ़ सक रहे, आप अपने अच्छे अखलाक कर लीजिए। आप वो एक रोज शख्स रोज हमेशा रोजा रख रहा है और जनाब वो खूब रोजे रखता है, नफली रोजे, लेकिन आपने अपने अच्छे अखलाक रखे हैं, रोजे नहीं रख सक रहे आप, तो इंशाल्लाह आपका मकाम वहां तक हो जाएगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया अच्छे अखलाक रखने वाले के बारे में, फरमाया तुम सब में मुझे ज्यादा महबूब और आखिरत में सबसे ज्यादा मेरे से करीब वो शख्स होगा जिसके अखलाक अच्छे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको दीन इस्लाम के इन पांचों शोबों की रहनुमाई हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और इन पांचों शोबों में अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।